새끼를 왜 시켜라 근데 나로 हो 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 हो। चलो चलो छोटू और मोटू शिव जी के पास प्रार्थना करने के लिए चलते हैं। हाँ हाँ चलते हैं पिताजी। अरे बाप रे, लगता है बहुत तेज बारिश होने वाली है। अरे बाप रे, शिवलिंग तो पूरी तरह से भीग चुका है। अब हम क्या करें? चलो चलो गणेश जी से मदद मांगते हैं। Help me! Help me! बोलो बच्चों, तुम्हें क्या परेशानी है? गणेश जी, शिवलिंग पूरी तरह से पानी से भीग चुका है। अब हम क्या करें? बच्चों, आपको शिवलिंग के ऊपर छत बनानी होगी। छत बनाने का कार्य आप अभी से शुरू करो। मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। अब मैं चलता हूँ। गोलू बेटा, सबसे पहले हमें ईंटों की जरूरत है। वो तुम जल्दी से लेके आओ। ठीक है बापूजी, अभी लेके आता हूँ।
आने दो पीछे। रुक जाओ बड़े भैया, इतनी यहीं पे उतारनी है। ठीक है छोटू, उतारता हूँ। गुलू बेटा, अब हमें कंक्रीट मिक्सर, सीमेंट, पावड़ा और घमिला इत्यादि वस्तुओं की आवश्यकता है। वो जल्दी से लेके आओ। ठीक है बापूजी, अभी लेके आता हूँ। बड़े भैया, अब हमें एक ट्रैक्टर रेत की जरूरत है। ठीक है छोटे, अभी लाता हूँ।
दो पीछे, आने दो पीछे। अरे रुको रुको। बाय बाय।
हेलो, गोलू स्पीकिंग। गोलू बेटा, हमें मंदिर बनाने के लिए स्ट्रक्चर और शीट चाहिए, वो तुम जल्दी से लेके आओ। ठीक है बापूजी, अभी लेके आता हूँ।